माता रानी की सबसे पहले मेरे प्यार भर नमस्ते। आप लोगों का स्वागत है मेरा आज नई वीडियो में सुबह के 8:30 बजे से आज एक गौशाला से। देखो यार गौशाला में आ रखी हूँ, बारिश लगी है यहाँ बारिश। माता रानी की सबसे पहले मेरे प्यार भर नमस्ते। मेरा नाम है शोभा नेगी, मेरे गाँव का नाम है जाखड़ी। माता रानी की कृपा से आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। मैं भी ठीक ही हूँ। सुबह के बज गए 8:30। आज मैं गौशाले में आ रखी हूँ। 8:30 से मतलब 8:45 होने वाली है। अब बारिश लगी है, देखो मौसम की बात की तो बारिश लगी है। देखो मैंने ये भी ओढ़ रखा है ऊपर से। अब भैंसों को बांध दिया मैंने, फटाफट भीग गए और इस सवारी भी भीग गई। इनको बांध दिया पहले, थोड़ा एक फंची घास भी लेके आ गई यहाँ से यहाँ इधर। तो मैंने बोला पहले काम कर देती हूँ। तो नाश्ता पानी सब कुछ हो गया, भैंसों को बांधा, एक फंची घास लाई। देखो कैसे आ रही है बारिश से। अब गौशाले से कर रही मैं अपनी वीडियो की शुरुआत। हाँ जल्दी जल्दी फटाफट काम निमटाते हो गई। और इतना ही टाइम हो गया। देखो अब जा रही हूँ मैं घर में। अब क्या करना, घास भी कैसे लाए, बारिश आ गई उधर से, बहुत तेज आ रही है। देखो सुबह सुबह ही आ गई आज बारिश। अब चलो घर चलते हैं, तब घर में दिखाती हूँ। देखो बारिश लगे सवेरे सवेरे, अभी लगे 8:30 हो रखे। यहाँ पे चूल्हे में आग जला रखे, पीढ़ा रखा है चूल्हे में, और वो भी मुझ जाएगा अभी बारिश से। बारिश लग गई। वहाँ हमारी ननद आ रखी है, गुड्डी जवाई उसका लड़का। अब जा रहे हो, अब जाएंगे वो थोड़ी देर में। नाश्ता पानी कर रहे हैं अभी ना। मौसम देखो तुम्हें, सरदार जी का, दिनेश का तरह क्या है ये ठेकेदार देखने लगी है पूरा माल उतरण पर। ठेकेदार जी का ट्रक आई है। ये हमारी लड़की जा रही, देखो उसकी गाड़ी है। अभी ट्रक है हाँ। हाँ बैठवा। ये देखो उसका लड़का है, ये जमाई जी है, जाने लग गई वो है। हाँ यूट्यूब पर, ठीक से। हाँ जाओ जाओ है ना ना। हाँ नमस्कार जहाँ गाड़ी में जब जब बैठ जाओ। जा दी बाई बाय। हाँ बहुत जाओ जाओ। हाँ हाँ जाओ चले गए। बारिश भी लग गई, बरखा भी लग गई मिलवा। जा रही मैं नीचे गांव में, यहाँ जा रही नीचे घास फूस लेके भी आती हूँ थोड़ा। जरा बारिश भी बंद हो गई। अब घास लेके आती हूँ, जरा घास भी ले आऊँ ना। गांव का नज़ारा दिखाती हूँ मैं आपको। देखो यार बारिश के कारण से लोग सब घर में है। मेरी दीदी आए यखुन तुम तो देखना ना। हाँ मैं बात देख जरा हूँ तभी ले लगा टाइम बैठ का ना अब हाँ। आ गई बच्चा ठीक है सब ठीक ठाक है ना। अच्छा 5 दिन हुई। मेरे चाची की बुआ है, मेरी दुरानी। नाश्ता उस्ता हो गया, बर्तन उर्तन धो दिए, घर में आ रखे 2-4 दिन के लिए। हम ये भी झाड़ू लगा गट्टा ला रही है। देखो गट्टा। हमारे देखो देखो तुमसे हमारे पहाड़ में ऐसे गट्टा होते हैं। तो दगड़े हो मैं अपने गांव में आ रखी हूँ। देखो नीचे आ गई मैं। हाँ ये पानी तो चमकना तो हो गया ना। गाछ में नहीं छो। हाँ ठीक ठाक से ना। हाँ मैडम था देखा पूरा प्रीत। हाँ का क्या दबा क्यों है तो दीदी बढ़िया के गा गया घर में। वही तो प्रीत घर में चल गया।
दीदी ने देखो यार चूल्हे जला रखा है, कितनी कितनी रखी हमारे लिए चाय के लिए। देखो चाय के लिए रखी है। वो आप हो रहा कुकर दूध है जाऊँ गया। अभी दिल्ली से आई यार, मंडुआ भी बो दिया। हराम घर में आया, हमने बोया नहीं। दीदी इसने देखो दिल्ली से आ गया, मंडुआ बो दिया है ना, जाम गया। हाँ थोका नहीं जाम गया। भाभी ने देखो तो गाली भी दे रहा है मेरे को। कहाँ थी बाल मेरी गलती हुआ माँ कसम ने। ये मेरी भूल ना, मेरी भूल देखो इतने शर्माती है ना वीडियो में आने के लिए। कोई बानी कदा शर्मेल पर बात विल मी दगड़ी फ्रेंड। मेरी भाभी तो खुश हूँ वीडियो माना खुश होती है। मेरी खुशी तो हाय ये चाची है आज गांव में आ रखे मैं नीचे। देखिए ज्योति है, ये आनंदी है। अरे नहीं ये मेरी चाची है, बहुत दिन से दिख रही है। आज मौसम भी खराब हो रहा है चाची। दौड़ो आज बारिश के कारण से कैसे हो रहा है। वो सभी आ रखे है। उषा की मम्मी है, उषा की लड़की है, लड़के दोनों के दोनों। उषा ही की बात है। अच्छा दुई बहने थे, ये सुनता भी चल सुनता कुकर भी चल। आज मैंने पूरा गांव दिखा दिया। ये हमारे गांव का नजारा है। कर दादी क्या करनी चाहिए, सिताव को तोड़ दे। जेठानी ने देखो तुम वही तो बोला सजी रो रहा है बाबा। क्या सजा दिया मकान को, देखो ये दगड़ियो देखो तुम क्या सफाई हो रखी है। वो मम्मी टाइम में कहा लाग ये देखो क्या लिपाई कर रखी है। ये भगवान ये दिल के राला घर रणचंद होता है, तुम तो घर रणचंद। ये देखो फिर क्या दोबारा चुना है। अच्छा क्या शिकाना सिलाई दोबारा बंद करने का दोबारा तो भैया पक्का है यार। क्या सुना था शू थैला तार बना तो छो वही तो बाबा के दोबारा सफेदी करे आला क्या चमकायल मकान करने लग गया बस घासा बना। हां इन्हें लगी सीता नमस्ते ये ठीक जाई है गीता सीता बने दिन में देखी छ त पकलो ठीक ठाक छ कई दिन दियम भाई छ हां छो ठीक छ क्या सोच से किलो लगी तो मोटी बुरी दी रसीम तो देखा तुम कला मोटी जा हां ने बड़ा मोचा जा ले जा रही थी। इतनी बुढ़िया हो गया तब रगरट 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 ही रही पर हां रगरट बच्चा ने कहनी वाले एक रोट खाई बल तो पचाने सही बल घास काट लेना जैसा लागो तो यम्मी खाना में खार गुजर में। हां जा जा किचन देखो तो ए क्या कर रखा है देखो तुम। तभी तो मुंह तो भैया इन सजनियानी तो दई हां पेटी में बंद करके रखा है सामान सब सामान। वो है बर्तन हाँ बर्तन बुर्तन देखो तभी तो नहीं पेटी में बंद करके रखे है खराब हो जाने। हाँ वही तो भैया देखो सब्जी देखो टमाटर टमाटर ये देखो सफेद देखा टमाटर सफाई देखो तुम्हारी यहाँ भी तेल टाटू का कुछ बना रहे हैं जो बनाओ टाटू भाई। हाँ बड़ा बड़ा एक कमरा ये है और एक कमरा ये है। ये देखो तो ये यहाँ गेट आओ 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 हेलो दौड़े देखिए हम यहाँ जेठानी के घर में आ रहे क्या सब के सब है। देखो आज बढ़ने के लिए बारिश लगी है ना क्या सजाओ सजाओ हाँ काशपुर वाली जिठान जा दीना मोशी देखते दिनों में बैरो वीडियो बना सब जिठानी का कमरा देखो तो मैं जिठानी क्या सजा रखा है क्या सजा रखा है। देखो ये छोटे कटिल भी लगी छोटे बच्चे के लिए डबल बेड भी लगा डबल बेड है
ये डबल बेड देखो तुम। डबल बेड भी लगा है। और काशीपुर रहती है घर में, देखो यही काम है, कहीं नहीं जाती है भाई, छोट सिलेंडर में जरूर हैं। आई देखो बबुआ डिटोल उटोल सब धाने ना ना। ये पूजा कमरा है, ये पूजा कमरा देखो। घर से कब से सफाई सफाई देखो बिल्कुल पैक करे सामान यार ए काकी धूल धाल नहीं जा जन के पूरा कमरा दिन मौसी कमरा जो। हाँ दिन मौसी जो दिया मेरे जिठाने के जगह कुत्तू के लिए बिराल के लिए रखा है देखो कितने तीन रखे है देखो है यार। हम तो खवादा पिवादा उठ गए जरा हम टाट सिरन लगता है। हमको चाय पानी आ गई देखो हमारे लिए। बिस्कुट भी नमकीन भी देखो नमकीन खा दो नमकीन भी खा दो बिस्कुट भी खा दो चाय पी जाओ। हाँ सब यहाँ बारिश लगी है सब यहाँ सबके सब यहाँ बैठ रहे हैं। बिस्कुट की पैकेट खुल रखी है खुल रही है नमकीन आ गई है चाय चाय मिर्च लगाने के लिए चले गए आज। हाँ आज बारिश आए अब मैं जा रही हूँ घर को। इनको यहीं पर इनका घर तो इधर ही है मेरा घर तो बहुत दूर है ऊपर वहाँ। ये तो यहाँ मिलता कल यहाँ से भाग गई है ना लड्डू बांटने के लिए गई मैं के जा रखी थी काली के लिए। हमें खोजी खोजी गए मानसी मानसी उगा की बुला रही है मेरे को। दादी भी खड़े हो रखे काका दादी जो सब्जी उब्जी कटना ना प्याज उज देखो तुम। हाँ तुम्हें ठाट हुई वो है कादी बोखी तो है कादी बोखी जी दिल्ली में है। अरे क्या कर रहे यार देखो मेरे भैया ने क्या कर रखा है अपने नातियों के लिए। देखो क्या जाल बना रखा है देखो लगा रखा यहाँ से यहाँ तक पूरा लगा दिया उन्होंने बहुत बढ़िया कर लगा रखा है देखो। अच्छा देखो बढ़िया हो गया ना। ये मेरे भाभी है मेरे भाभी की बुआरी है ऊपर देखिए ऐसे सर मारे जैसे 2 बच्चे हो गए यार बस वीडियो में आने के लिए ऐसा करती है कि हाँ और क्या हम घर जाए 6 हजार आना। हाँ सब मैं घर कहीं तो तुम भी आ जाओ और बहुत अच्छा मौसम हो रखा है घर में आओ जरा 1 महीना तुम भी। हाँ खबर पड़ोसी को बोला भाभी भाभी को घर आ जाओ हम भी घर जाए। हाय करो नमस्ते बाबू ठीक से ठीक है भाई। दादाजी कहाँ घूमने के लिए जा रखे थे हाय करो हाय कर रहे हाय कर बोल देखा भी वो बोली कर रहे ये तो मेरा भतीजा है हाय बाय कर दे नहीं बाय हाय कर बाबू हाय कर ये घूम के आ गया हाय। आहा दादाजी कहाँ है तेरे कहाँ है दादाजी दादा कहाँ है दादा। आहा देखो आएगी भाई जी देखो मेरे भैया आ गए नातियों को देख घुमा के लिए क्या गए रोड पर जाए वो बड़ा वाला है छोटा वाला है। आहा चक्की में बिहार के वर्षा घर में दादी बैठ रही है ऊपर घर में आ गए देखो जो छुट्टी मनाने के लिए लड़का वकील दादी दगड़ दादी के साथ आए बूढ़ी दादी के साथ आ गए वो तो वो बढ़िया करन जाता था देखा बार बार। लड़की आ गई रेनू उसकी लड़की आ रखी है अभी आई अभी ससुराल आ रखी थी 2-3 दिन पहले ससुराल जागरूक सा हुआ तब आ रखी है। और किरण भी आएगी दूसरी लड़की भी आएगी मेरे भाई भी आई इसकी लड़की आई ये तो भाई जी भी आएगी पूरा
आज मेरे भैया देखो वैसे ही हुआ है। आजा शिवू, शिव आजा। अरे वही तो चीज मेरा मेन तो वही चीज मेरा। आजा शिवू, बाय कर शिवू। वो खाना खाया की अच्छे मैं अच्छा घूमन बैठी देखा बू भाई समझ आ गया घूमने से आया यहाँ आ गई। अब सुबह से देखो चौथे बार बारिश आ गई है। वो वहाँ देखो तो क्या काला हो गया फिर अब नहीं रुकेगा 2-3 दिन तक। देखो तुम चौथ बार आ गया सुबह में देखो क्या बूंदे पड़ रहे हैं ना टप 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 बरखा बरखा देख रहे हो। अब खाना वाना भी खा लिया है। आज मैं गांव में जा रखी थी अपने गांव में नीचे मिर्चू के लिए। तो अभी देखो मौसम सुबह से 4 बार बारिश आ गई, 4 बार आ गई। हाँ पता नहीं क्या हो रहा है इस आसमान को। अब खाना खा लिया है। अब मैं आ गई ऊपर जो थोड़ा आराम करते हैं और 1:30 बज गए। हम इस वीडियो को भी एंड कर देती हूँ। मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना अपने दोस्तों के साथ। आप लोग भी स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खुश रहो और मेरी वीडियो को भी देखते रहो। लाइक शेयर भी करो और सब्सक्राइब भी कर देना। जय देवभूमि उत्तराखंड शोभा नेगी, केयर है, जय भारत, जय उत्तराखंड।